ओए आज हम कहाँ हैं? ये क्या भाई हम गुलमार्ग में भाई आए कहाँ ड्रंक हैं वाटरफॉल देखने। भाई ड्रंक गुलमार्ग। वाटरफॉल। भाई यहाँ कितनी बर्फ है ना। आजा भाई आगे यहाँ तो चलते हैं, शायद आगे से बर्फ बहुत भी बढ़िया पड़ी व्यू हुई है। आएगा। आजा भाई, मैं तो ऊपर खड़ा हो गया, तू भी आजा। हाँ, भाई ये तो यहाँ बात पे है। तो बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। फोटो भाई तो पानी वाकई देख बहुत बढ़िया कितनी है। ऊपर से आ रहा है। तू एक मेरी फोटो खींच दे। ओ ना भाई, तू पहले मेरी फोटो खींच, ये ले इससे खींच दे। चल ठीक है, मैं पहले खींचता भाई हूँ। ठीक है खिंचवाएंगे फोटो। ये ले भाई खींच दी, अब तू मेरी Nice। भी खींच दे। हाँ चलो ऊपर आ, मैं तेरी खींचता हूँ। ये ले भाई खींच दी वाओ। फोटो। ला भाई मेरी फोटो दिखा। हाँ हाँ ये देख। ओ भाई ये कितनी वाकई मस्त फोटो फोटो बहुत आई है बढ़िया है। मेरी। हाँ मैं मेरी देखता हूँ। हैं? अरे ये क्या ये क्या फोटो भाई ली का है? फोटो कैसे अबे खींचा? ओ, भाई प्लीज माफ कर दे, अगली बार अच्छी खींच दूंगा। तेरे को तो मैं छोड़ूंगा नहीं।